ओनो ये देखो यहाँ पे कितने सारे टॉयज है। ये देखो वाओ कितने प्यारे प्यारे टॉयज है यहाँ पे। ओ माय गॉड ये देखो यहाँ पे तो दो दो हाथी है और हाथी के बच्चे भी है छोटा सा। ये देखो नटखट सा बहुत ही बढ़िया हाथी का बच्चा है। ओनो ये देखो ये हाथी तो लग रहा है इस हेलीकॉप्टर से आए हैं। हाँ बहुत बढ़िया है बहुत बढ़िया। ओनो ये देखो ये बेबी क्या रखी है। ये भी तो कार रखी है जीप कार रखी है और सीएनजी ऑटो रिक्शा रखी है। ओनो ये देखो ये बेबी के पास तो इतने सारे खिलौने हैं। क्या बेबी आप मेरे को दोगी खिलौना खेलने के लिए दोगी। वाह ये देखो ये बेबी तो हमको खिलौना दे रही है खेलने के लिए। वाह पहले देखते हैं हमारे पास क्या क्या खिलौना है। आप भी वीडियो देख रहे हो तो बच्चों सब्सक्राइब कर दो हाँ और वीडियो को लाइक भी कर दो। बोलो ये देखो यहाँ पे तो सबसे नटखट हेलीकॉप्टर प्यारा हेलीकॉप्टर है। ये देखो माल्टा हेलीकॉप्टर। ये देखो मिनी माल्टा लिखा हुआ है। ओहो इंडिया का बहुत बढ़िया। ओ नो ये देखो यहाँ पे तो एयरप्लेन है। देखो प्लेन्स कितने लगे हुए हैं। वाह 1 2 ओ माय गॉड ये देखो दो तो बड़े बड़े हैं और दो छोटे छोटे। ओ नो ये बहुत ही छोटा छोटा प्लेन है। वाह बहुत बढ़िया। ये देखो अब फिर से गिनती स्टार्ट करते हैं 1 2 3 4 इतने सारे प्लेन हमारे पास है बहुत बढ़िया। को यहाँ तो दो दो गाड़ी खड़ी हुई है। ये देखो दोनों के दोनों रेसिंग बाइक है। वाह ये देखो बहुत ही बढ़िया येलो कलर का और ये पिंक कलर का और ये देखो ग्रीन कलर का। वाह कितना बढ़िया बढ़िया गाड़ी है। ओ नो ये देखो यहाँ तो घोड़ा भी है। वाह ये देखो दो दो कबूतर बहुत बढ़िया कबूतर। इनके साथ में आप क्या कर रहे हो। अच्छा बताओ क्या कर रहे हो। मैं खिलौना देखने आई हूँ खिलौना देखने आई हूँ। ओहो आप खिलौना देखने आए हो बहुत बढ़िया। आप दोनों साथ में रहना ऐसे साथ में रहना नहीं तो आपको कोई पकड़ के ले जाएगा। हाँ बंदी बना ले। ओ नो ये देखो डोरीमोन कितना प्यारा प्यारा है। ये देखो लड़की भी है यहाँ पे छोटा भीम बीच में बैठा हुआ है। ओ नो यहाँ देखो ये तीनों के तीनों तो ढोल लेके बैठे हुए हैं। वो देखते हैं क्या ये ढोल बजा पाता है या नहीं। हाँ चलो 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 हाँ पहले इसको चाबी लगाते हैं क्योंकि चाबी लगाना पड़ेगा तभी तो ये ढोल बजाएगा। ओहो ये देखो ये तो बहुत बढ़िया ढोल बजा लेती है बहुत बढ़िया। थैंक यू। हाँ आप लोग वीडियो देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर दो लाइक कर दो। हाँ ये देखो ओ नो ये कितना प्यारा साइकिल है। ओह देखो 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 कितना प्यारा है। ओ नो ये देखो पुलिस अंकल की गाड़ी। ओह देखो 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 कितना बढ़िया दो दो लाइट लगे हुए हैं इसमें। हाँ ओ नो गर्मी के महीने में ये क्या आ गया। ओ ये तो आइसक्रीम कोको कोला की ठेली है। वाह ये देखो बहुत बढ़िया। चलो चलो अब क्यों देखते हैं। वो लो ये देखो कितने सारी गाड़ियां हैं। ओहो दुकानदार साहब तो यहाँ बैठे हैं। वो नो इनके पास तो बहुत सारे ट्रके हैं। ओहो ये देखो दुकानदार साहब को पैसे भी रखे हैं हाथ में। वो नो इधर तो मेट्रो भी है। वाह ये देखो बेबी के पास तो बहुत सारे खिलौने हैं बहुत सारे। वाह चलो वीडियो को आप लाइक कर दो। क्या बेबी आप हेलीकॉप्टर चला के दिखाओ प्लीज। हो रिंग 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 हेलीकॉप्टर। चलो इसको चाबी लगाना पड़ेगा। वो नो ये देखो यहाँ पे तो इसका चाबी लगाना पड़ेगा। यहाँ पे ये देखो चाबी लगाते हैं। चलो आप लोग सब्सक्राइब कर दो हम इसको चाबी लगा देते हैं। वाह ये देखो चाबी इसका लग गया। चलो चलो इसको चलाओ आरोही। वो ना चल ही नहीं रहा है। वाह ये देखो इधर हाँ यहीं पे। वाह ये देखो कितना बढ़िया चल रहा है। वाह आप लोग वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बाय।